करनाल रेलवे स्टेशन पर बिजली की तार टूटने से अंबाला की तरफ जाने वाली ट्रेनों की आवाजाही प्रभावित हुई। देर रात आई आंधी और बारिश से मेन लाइन की तार टूटने पर अधिकारी और कर्मचारी घंटों परेशान रहे। तार टूटने से यातायात भी प्रभावित हुआ, वहीं यात्रियों को घंटों इंतजार करना पड़ा। कड़ी मशक्कत के बाद रेलवे की सेवा को फिर से सुचारू रूप से शुरू कर दिया गया है। सर ठीक हो गई है तार बिजली की जो है? हो गई है। तो सर 2 लाइन में बता रहे हैं, हुआ क्या था सर? ये पेड़ गिरा सामने दिखाई दे रहा है, वो पेड़ गिर गया था बारिश के कारण। हाँ जी। तो अब ठीक हो गई है सर आवाजाही? हाँ ठीक हो गई। तो मेन तार टूटी थी, स्टेशन के पास ही हुआ था। क्या हुआ था सर? वृक्ष गिर गए थे, तार टूट गई थी, ठीक हो गई अब। तो अंबाला की तरफ आवाजाही बंद थी? हाँ जी। तो सर एक लेडीज भी नीचे आई है ट्रेन के? हाँ वो आगे हुई है जी। तो बचाव हो गया उसका? हाँ बचाव हो गया, इंजर्ड है। तो ये तार पेड़ गिरने से टूटा है? आंधी आई थी, पेड़ गिरने से हो गए। तो अब ठीक कर रहे हैं उसको? हाँ जी ठीक होगी जी। ठीक हो।